पुरानी से पुरानी खांसी, नज़ला, जुखाम या सांस की कोई बीमारी, दमा सब ठीक होगा। 1 चम्मच देसी घी ले लीजिए। 2 चम्मच उसमें गुड़ डाल के अच्छे से भून लीजिए उसको घी में, हिलाते रहें। उसके बाद आपने ध्यान रखना है कि वो नीचे ना लगे। फिर आपने लेना है लगभग 1/4 स्पून काली मिर्ची पाउडर। उसके बाद 1 चम्मच सौंफ का पाउडर भी ले सकते हैं, साबुत भी। अब लगभग 2 मिनट तक धीमी आंच पे इसको अच्छे से भूनिए। अगर आपको लगे भूनने के बाद घी एक्स्ट्रा हो रहा है तो उसको नितार के अलग कर दीजिए। रात को सोने से पहले, बेड पे जाने से पहले खाइए और गर्म दूध या गर्म पानी इसके बाद ले सकते हैं आप।